अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एएच क्लिनिक वन। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, कुछ मुझे मैसेजेस मसूल हुए जिसमें उन्होंने पूछा है कि सर्दियों में हमें काफ़ी ज़्यादा खांसी का यानी कि कफ़ का सामना करना पड़ता है, और स्पेशली जो टीनेजर बच्चे होते हैं उनके अंदर खांसी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। बहुत सी अद्वियात भी खिलाते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं बच्चों का, लेकिन बच्चों की खांसी नहीं जाती। तो उस हवाले से कोई गाइड करें, कोई चीज़ बताएं। दोस्तों, खांसी कॉमनली किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से या सीजनल वायरल इन्फेक्शन की वजह से बच्चों के अंदर देखने को मिलती है, जिसमें मुख्तलिफ बैक्टीरिया, मुख्तलिफ वायरसेस अपना किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर बच्चों में खांसी क्यों पाई जाती है, टीनेजर्स के अंदर खांसी क्यों पाई जाती है, उसकी बड़ी एक ख़ास वजह है जिसको हम लोग इग्नोर कर रहे होते हैं, और उस वजह से बच्चा कफ से ठीक नहीं होता। आपको पता है, जिन दिनों में सर्दी की शिद्दत ज़्यादा हो तो उस शिद्दत को कम करने के लिए हम ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करते हैं, और ड्राई फ्रूट्स इंसानी जिस्म के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगर उसकी इफ़ादियत की बात करें तो कोई मसल्स को चोट लग जाए, मसल्स की रिकवरी में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। उसके अलावा जो औरतें प्रेग्नेंट हों उनकी सर्विक्स को डायलेशन करने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। उसके साथ साथ इससे शुगर कंट्रोल होती है, इसमें विटामिन्स प्रॉपर मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं, इसमें फाइबर मिलता है जिससे जिस्म को एनर्जी, ताकत मिलती है, और मरीज़ को ये ड्राई फ्रूट्स काफ़ी हद तक का ताकत मुहैया करते हैं। इसी तरह अगर इनके एडवर्स इफ़ेक्ट्स की तरफ चले जाएं तो कुछ एडवर्स इफ़ेक्ट्स भी पाए जाते हैं। स्पेशली कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पीनट से एलर्जी होती है। जब वो पीनट खाते हैं तो उनकी कफ़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है, खांसी के स्पेल जो हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं, और शदीद किस्म की, सीवियर किस्म की कफ़ उनके अंदर देखने को मिलती है। इसी तरह कुछ ऐसे लोग होते हैं ड्राई फ्रूट से जिनको एलर्जी होती है, उनके अंदर एस्थमेटिक कंडीशन भी देखने को मिलती है। इसी तरह स्किन की बेशुमार चीज़ें, स्किन की बेशुमार डिजीज़ जो हैं, जो ये ट्रिगर कर देती है उनको इन्हेंस करने में। तो दोस्तों, ड्राई फ्रूट्स के फ़वाइद के साथ साथ टीनेजर्स के अंदर कुछ नुकसानात भी देखने को मिलते हैं, बल्कि किसी भी एज के अंदर नुकसान देखने को मिल सकता है। इसलिए अगर आपका बच्चा खांसी के अंदर मुब्तला है तो ये ज़रूर नोट कीजिए आया कि वो बच्चा ड्राई फ्रूट्स कितने इस्तेमाल करता है। मे बी उस बच्चे को पीनट से एलर्जी हो, मे बी उस बच्चे को किसी और नट से एलर्जी हो जिसको वो इस्तेमाल करता है, और उसके बाद जो उसकी कफ़ है वो सीवियर हो जाती है, और बहुत ज़्यादा वो एंटी कफ अद्वियात ले रहा है, बड़े सिरप ले रहा है, बड़ी एंटीबायोटिक्स का भी इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन ठीक नहीं हो पा रहा। इसी तरह दूध है, कुछ बच्चों के अंदर काफ़ी एलर्जी करता है, प्लेन दूध इस्तेमाल किया जाए। इसी तरह प्रोटीन की तरफ चले जाएं तो एग है, बच्चों के अंदर काफ़ी ज़्यादा एलर्जी करता है, और जिसकी वजह से बच्चों की कफ ठीक नहीं होती। तो दोस्तों, दुनिया के अंदर तमाम चीज़ें जो हैं वो एक ख़ास मिकदार के अंदर इस्तेमाल की जाएँ तो फ़ायदा देती हैं। अगर उसका इस्तेमाल हद से ज़्यादा कर लिया जाए तो वो जिस्म को नुकसान भी देती हैं। इसलिए अगर आपका बच्चा कफ से ठीक नहीं हो पा रहा तो इस चीज़ को ज़रूर नोट कीजिए, और उसके साथ साथ बच्चे को घर में ही पानी गर्म करके उसकी भाप दी जाए, उसको गर्म पानी पीने के लिए इस्तेमाल करवाया जाए,
उसके साथ साथ बेशुमार ऐसे कहवे आते हैं जो खांसी के अंदर मरीज़ को, बच्चा हो बड़ा हो, सुकून मुहैया करते हैं। तो ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करवाया जाए और बच्चा यकीनन ठीक हो जाता है। और रिसेंटली मेरे एक्सपीरियंस से खुद एक चीज़ गुजरी कि मुझे कफ़, सीवियर किस्म की कफ़ हो रही थी और मैंने शहद को नीम गर्म पानी के अंदर इस्तेमाल किया और जब लास्ट सिप थे तब मेरी कफ़ बिल्कुल इस तरह बंद हुई कि जैसे मुझे थोड़ी देर पहले कफ़ का बिल्कुल सामना नहीं था। तो दोस्तों, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मरीज़ के बिहेवियर के अंदर तब्दीली की जाए तो उसकी जो बीमारी होती है, जिसकी वजह से बीमारी ट्रिगर हो रही होती है, उसको ख़त्म किया जा सकता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मौसूल हो सके। शुक्रिया।